नमस्कार दोस्तों। खाना खाने के बाद या स्मोकिंग करने के बाद में आपको हिचकी आ जाती है और इस हिचकी से आप परेशान हैं, तो इसे कम करने के लिए होम्योपैथिक में बहुत अच्छी दवाई बताई हुई है। आपको लाइकोपोडियम 30x पोटेंसी में दवाई लानी है। 2 बूंद सुबह, 2 बूंद शाम को, खाना खाने के 1 घंटे पहले या 1 घंटे बाद आपके जीभ पर आपको सीधे छोड़ देनी है। आप देखेंगे कि आपकी हिचकी कम हो जाएगी।